राम राम भाई सभी लोगों को। कल गिर गया था थोड़ा बहुत पानी और आज दोपहर की धूप में आ गई थी खेत में बता। तो बिना किसी देरी के अपन आ जाते हैं खेत में और कर देते हैं मक्का की बोनी चालू। मौसा जी का ट्रैक्टर करवा दिया था चालू और ट्राली खेत में छोड़ के नीले घोड़े को लेके जाते हैं अपन सिडिल लेने। फार्म हाउस पे से सिडिल ला के उसको भी कंप्लीट करके पापा नीले घोड़े को लेके चले जाते हैं फिर बोनी करने। पानी का कोई भरोसा नहीं है इसलिए जितनी जल्दी काम हो सके उतनी जल्दी कर दो। थोड़ी देर पापा ने ट्रैक्टर चलाया फिर नीले घोड़े को चलाने लगते हैं अपन। थोड़ी देर बाद पानी के बादल बन जाते हैं और गरजना भी होने लगती है तो पापा बुलवा लेते हैं एक और ट्रैक्टर और तीनों ट्रैक्टर मिलकर 5 घंटे में कर देते हैं पूरे खेत की बोनी। रात के बज गए थे 10 और मेर मार के सब लोग चल देते हैं घर। अगर आपको ब्लॉग अच्छा लगा तो फॉलो करो, मिलते हैं कल।